हाँ बेटा, ऐसे कैसे गिर गई हो? ऐसे कैसे गिरी हो चीनू? हाँ, खड़े हो जाओ। गुस्सा आ गई, देखो नाराज कैसे होती है। सीनू, ए बेबी, चुटपुटी, खड़े हो जाओ। नहीं खड़े होगे? गुस्सा हो गए हमसे, नाराज हो गए हो? नहीं गुस्सा हो तो खड़े हो जाओ। नहीं गुस्सा हो तो नहीं खड़े होगे? बेटू, आप गुस्सा हो क्या मुझसे? नहीं गुस्सा नहीं हो तो फिर खड़े हो जाओ। फिर खड़े भी नहीं होगे? ऐसे अच्छा लग रहा है?